ये है मलाइका अरोड़ा और ये कर रहे हैं अपना योगा वर्कआउट। ये कर रहे हैं मून सैल्यूटेशन और चंद्र नमस्कार, जो इंप्रूव करता है हमारी मेंटल हेल्थ को, रिड्यूस करता है स्ट्रेस एंड एंजाइटी को, इंप्रूव करता है हमारी स्लीप क्वालिटी को, बैलेंस करता है हमारे हॉर्मोन्स को, इंप्रूव करता है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को, इंप्रूव करता है हमारी रेस्पिरेटरी हेल्थ को, बूस्ट करता है हमारे मेटाबॉलिज्म को, बर्न करता है कैलोरीज को, जो हेल्प करते हैं हमें वेट मैनेजमेंट में, इंप्रूव करता है हमारी हार्ट हेल्थ को एंड रिड्यूस करता है हार्ट डिजीज के रिस्क को।